हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे छोटे शो ब्लॉग में स्वागत है। और देखिए दोस्तों, मैं तैयार हुई थी मार्केट जाने के लिए, मार्केट भी नहीं जा पाई। क्यों नहीं जा पाई? उसका रीज़न ये भगवान ही है। देख रहे हैं, तैयार हुई हूँ मार्केट जाने के लिए, लेकिन बारिश कितना तेज़ी से पड़ रहा है। अब मैं मार्केट भी नहीं जा पाई। और देखिए खूब अच्छा, मतलब इतना गर्मी लग रहा था। गर्मी लगने के बाद कैसे कैसे तैयार हुई, और जब तैयार हो गई तो भगवान जी को अच्छा नहीं लगा, इसीलिए बारिश पूरा कर दिए। अच्छा तो लग रहा है कि कम से कम बारिश तो हो ही रहा है।